अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू टूम खान ऑफिशियल यूट्यूब चैनल आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ऐसी कौन सी वैक्सीन है जो कि हमें ज़रूर करनी चाहिए इन शाला हम कौन कौन से बरलर में करते हैं और अपने कौन सी जो है वो अगर घर में मुर्गियाँ रखी हैं जिसमें गोल्डन मिसरी है ये लोमन ब्राउन है या असील मुर्गियाँ रखी हैं तो उसके लिए आप कौन सी इस्तेमाल कर सकते हैं कौन से आपको उससे जो है वो बेनिफिट्स हो सकते हैं किन बीमारी से आप महफूज रह सकते हैं इसमें कुछ इंजेक्शन लें ठीक है अगर वो इस्तेमाल करना चाहें वो भी कर सकते हैं अगर ज़्यादा पैमाने पर बाट रखा हुआ है अगर तो कम है तो फिर आप उसको अगर इंजेक्शन नहीं लगवा सकते तो लाइव वैक्सीन जो है वो आप लाजमी किया करें अच्छा बरेलन में यह है कि आज हम जो है वो छठे दिन पर लगवा रहे थे एफ में एन डी एच नाइन एन डी बी है और साथ में जो एच नाइन है ये दोनों जो है वो वायरल बीमारी हैं इन पर जो है मेडिसिन भी बहुत कम असर करती है बिल्कुल कहने कि नहीं असर नहीं करती एहतियात स्पोटिंग चलती हैं तो उसके लिए वैक्सीन जो है ये बहुत ज़रूरी होती है ख़ासतौर दो बीमारियों के लिए अच्छा अक्सर हो गया होता है कि जो हम जितने हमारे देहातों में जो बाकी हमने घर में रखे होते परिंदे उनको ना तो हम ये इंजेक्शन करवाते हैं और ना ही हम जो उनको लाइव वैक्सीन इसमें हम जो है वो एन डी इस्तेमाल करते हैं गंबो करते हैं या एंडी कलोन है या एन डी लसोटा है तो कोई भी वैक्सीन जो है वो हम नहीं करते ना किसी को इतनी उसकी जो है इंफॉर्मेशन होती है कि ये ये वाली वैक्सीन करनी चाहिए तो बरालत में ये हम जो शेडूल चलाते हैं पहले दिन पर हम इसमें आई बी एम फोर पॉइंट फोर नाइन वन और एम जो है वो आई बी एम ए फाइव ये हम करते हैं फास्ट पे स्प्रे कर देते हैं तो दो दिन पे हम इसको देते हैं एंडी लसोटा फिर आगे जाके आठ नौ दिन पे जो है वो अपन इसकी करते हैं, करते हैं डी अठहत्तर ग्यारह बारह दिन पे जाके हम इसकी करते हैं वो एं एंडी कलॉन फिर सत्रह दिन पर जाकर दोबारा इसकी करते हैं एंडी सॉरी इसकी करते हैं एंडिकलॉन करते हैं अपना बारह दिन पर तो सूत्रा दिन पर जो है वो एंड गंबोरो की एक दूसरा शार्ट होता है जिसमें टू टू एट है तो अगर जो घर में मुर्गे रखी हैं उनको ये सारा शेड्यूल ना भी फॉलो कर सके तो कोशिश करें कि कर दो तीन वैक्सीन जो है एक बार एक डेढ़ मंथ के बाद एक मंथ के बाद अगर तो बेहतर है इंजेक्शन की कोशिश करें इंजेक्शन जो है वो कोई दो चार दस मिल के लगवा ले करें अगर वो नहीं हो सकता तो फिर ये है कि एक बार जो है वो एंडी लसोटा कर दे करें दूसरी बार जो एंडी क्लोन कर लें तो जैसे सर्दी से गर्मी की तरफ मौसम जाता है तो उसमें जो है वो टू टू एट कर लें याडी अठत्तर कर लें गंभौरों की तो उससे इनशाला आपका बर्ड जो है वो काफ़ी सेफ़ रहेगा तो ये ख़ास वजह मौसम तब्दील तो होता है ना गर्मी से सर्दी की तरफ या सर्दी से गर्मी की तरफ तो इस दौरान तो ये ज़्यादा जो है वो मसले आते हैं बीमारियों के फिर बर्ड के अंदर इतनी इम्यूनिटी सिस्टम नहीं होता कि ये फिर बाद में मेडिसन भी काम नहीं करती तो बेहतर है कि एहतियात किया करें वैक्सीन बर्ड को लाजमी करवाया कर।